तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। वेलकम बैक टू एक अनदर वीडियो के अंदर। आफ्टर गाइस 2 वीक्स वीडियो बना रहे हैं गाइस, थोड़ा गाइस फैमिली फंक्शन की वजह से गाइस बिजी थे। ओके, तो लेट्स स्टार्ट टू दिस वीडियो। तो गाइस हम इस वीडियो में बताने वाले पोको F5 इंडियन यूनिट है। इसका गाइस फर्स्ट इंप्रेशन एंड गाइस अनबॉक्सिंग वीडियो करने वाले हैं। तो वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगे, नॉलेजेबल लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। ये गाइस पोको जो F1 है ना, उसका गाइस सक्सेसर फोन है गाइस पोको F5, जो गाइस F1 लॉन्च हुआ था आज से ठीक 5 साल पहले। ओके, उसका सक्सेसर मोबाइल है। तो चलिए गाइस बिना देर के बिना वीडियो को लंबा वीडियो करते स्टार्ट। वेलकम गाइस। तो बात करते हैं सबसे पहले फोन को डिटेल के अंदर। तो डिटेल के अंदर जाएंगे तो मोबाइल के अंदर एक मोबाइल केस आता है एंड येलो बॉक्स है और गाइस सिम इजेक्टर टूल आता है इसके अंदर एंड गाइस USB टाइप A टू टाइप C केबल एंड 67 वोल्ट का फास्ट सुपर हुक चार्जर निकल जाता है। इधर अनबॉक्सिंग हो जाती है हमारी खत्म। चलते हैं फोन के वेट की तरफ। 182 ग्राम इसका वेट निकल के आता है फोन का और प्राइस निकल के आती है ऑलमोस्ट 30,000 के आसपास। ओके, यानी गाइस बेस्ट वेरिएंट है वो गाइस 8 to 56 GB का है। तो गाइस उस हिसाब से गाइस परफेक्ट प्राइस निकल के आती है क्योंकि ये ऑलराउंडर स्मार्टफोन है। सबसे पहले बात करते हैं फोन के डिस्प्ले की। तो इसके अंदर गाइस बिग एंड बड़ी डिस्प्ले निकल के आती है। 6.67 इंच की फुल FHD प्लस एमोलेड एमोलेड डिस्प्ले निकल के आती है जो गाइस 120 हर्ट्ज को सपोर्ट करती है। फास्ट रिफ्रेश रेट है एंड 240 हर्ट्ज का गाइस TSR है, यानी गाइस टच सैंपलिंग रेट है। और जो गाइस 12 बीट की डिस्प्ले है वो भी गाइस क्या डॉल्बी विजन सपोर्ट करती है। डिस्प्ले इट वॉज गुड, अच्छी डिस्प्ले है। मल्टीमीडिया के मामले में नंबर 1 पे स्मार्टफोन रहना चाहिए मेरे हिसाब से। बात करते हैं स्मार्टफोन के परफॉर्मेंस के अंदर। तो इसके अंदर गाइस इंडिया में गाइस फर्स्ट फोन ये लॉन्च हुआ है जिसके ऊपर गाइस जो प्रोसेसर निकल गया था वो निकल गया था 7+ Gen 2 4nm प्रोसेसर है। ये गाइस 5G प्रोसेसर है। बात करते हैं इसके अंतुतु स्कोर की। तो ऑलमोस्ट गाइस 9.5 लाख के आसपास इसका अंतुतु स्कोर निकल गया था जो कि अच्छा है, गुड है एंड वेरी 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 कैपेबल प्रोसेसर है। 5000 mAh की बिग एंड बड़ी बैटरी निकल के आती है। 67 वोल्ट का फुल फास्ट एंड शार्प सुपर हुक चार्जर निकल के आता है। हाईएस्ट एंड गाइस गेमिंग एक्सपीरियंस है वो गाइस आपको गाइस बहुत बढ़िया करवाएगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर गाइस हाइपर बूस्ट कूलिंग स्मार्टफोन है ये, यानी कि हाइपर बूस्ट कूलिंग जो अंदर है कूलिंग सिस्टम वो लगा हुआ है। तो आपको गाइस फोन हीटिंग नो इश्यू और गेमिंग एक्सपीरियंस हाईएस्ट सेटिंग पे करवाएगा। 8 GB रैम निकल के आती है LPDDR5X एंड रोम टाइप निकल के आता है UFS 3.1 256 GB। बात करते हैं OS एंड UI की। तो MIUI 14 निकल के आता है आउट ऑफ द बॉक्स Android 30 एंड 2 इयर्स का मेजर अपडेट निकल के आएंगे, 3 इयर्स का सिक्योरिटी अपडेट निकल के आएंगे। ये गाइस खुद MI वालों ने क्लेम किया है। ओके, अब बात करते हैं इसके कैमरा की। तो इसके अंदर ट्रिपल कैमरा सेटअप निकल के आता है। 64 मेगापिक्सल का मेन सेंसर निकल के आता है, OIS को सपोर्ट करता है। 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो है और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी सेंसर है। ऑल गुड एंड वेरी ब्राइट फोटोज निकल के आते हैं एंड कैमरा जो है गाइस वो अच्छा है, गुड कैमरा है, कैपेबल है। बट गाइस बोल सकते हो एवरेज कैमरा बोल सकते हो, नॉट हाईएस्ट, एवरेज। यही था गाइस ऑल अबाउट फोन का रिव्यू, फर्स्ट इंप्रेशन एंड अनबॉक्सिंग वीडियो थोड़ी भी अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। बहुत दिनों बाद वीडियो शूट किया तो मैं थोड़ा अनकम्फर्टेबल फील हो रहा था, बट गाइस कोई बात नहीं, जैसे कि रेगुलर हो जाएंगे हमारी रेगुलर वीडियो आती रहेगी। चलिए गाइस इसी के साथ इस वीडियो करते हैं एंड फोन अच्छा लगा हो तो गाइस लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर।